कथा प्रारंभ होते है, सुनो वीर हनुमान। आसन आन विराजियो, तेज पुंज भगवान सियापति रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बोलिए सब संतन की जय जय सीताराम। प्रभु श्री रामचंद्र जी की कृपा से अब तक आपने जो रामायण सुनी किष्किंधा कांड में दोहा नंबर 11 से 15 तक, जिसमें प्रभु श्री रामचंद्र जी ने सुग्रीव को राज्य देने के बाद ग्रीष्म ऋतु समाप्त होने और वर्षा ऋतु आने तक प्रवर्षण पर्वत पर रहने का निश्चय किया, और उससे बाद की कथा हम आपको सुनाते हैं। ये कथा बड़े ध्यान से प्रेम से सुनिए। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवो सो दशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल बिरधु संभारी, अरहुनाथ मम संकट भारी। कबहु दिवस में निबिड़तम, कबहु का प्रगट पतंग रामा। कबहु का प्रगट पतंग, बिन सई उपजय ज्ञान जिमि। पाई कुसंग सुसंग सियापति रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बोलिए सब संतन की जय जय सीताराम। कभी बादलों के कारण जिनमें घोर अंधकार छा जाता है, और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर के ज्ञान नष्ट हो जाता है, और सुसंग पाकर के अच्छी संगति पाकर के ज्ञान उत्पन्न हो जाता है। बरसा विगत शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखऊं परम सुहाई। फूले कास सकल महि छाई, जनु बर काकृत प्रगट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो, वर्षा ऋतु बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ चुकी है। फूले हुए कांस के सारी पृथ्वी छा गई है, मानो वर्षा ऋतु ने कांस रूपी सफ़ेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट कर दिया है। उदित अगस्त्य पंत जल सोखा, जिमिलो बैंसो सै संतोखा। सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। अगस्त जी के तारे ने उदय होकर के रास्ते के जल को सोख लिया है, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय होता है। रस रस सुख सरिस सर पानी, ममता त्याग करहि जिम ज्ञानी। जानि शरद ऋतु खांजन आए, पाई समय जिम सुकृत सुहाय। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जान करके खंजन पक्षी आ गए हैं, जैसे समय पा करके सुंदर सुकृत आ जाते हैं, यानी पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंका नरेनु सोह असिधारणी, नीति निपुण नृप के जसी कारणी। जल संकोच विकल भई मीना, अबुध कुटुम्बी जिमि धनहीना। न कीचड़ है न धूल है, इससे धरती निर्मल होकर के ऐसी शोभायमान हो रही है, जैसे नीति निपुण राजा की करनी सुशोभित होती है। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी ग्रस्त धन के बिना व्याकुल हो जाता है। बिनु घन निर्मल सोह आकाशा, हरि जन ईव परि हरि सब आशा। कहूँ कहूँ वृष्टि सारथी थोरी, कहूँ एक पाव भगति जिमि मोरी। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभायमान हो रहा है, जैसे भगत
भगवत सब आशाओं को छोड़ करके सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं बिरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी सी वर्षा हो रही है, जैसे कोई बिरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। चले हर सीताजी नगर नृप तापस बन का भिखारी रामा, तापस बन का भिखारी। जिमि हरि भक्ति पाई श्रम तजहि आश्रमी चारि, सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलिए सब संतन की जय जय सीताराम। शरद ऋतु पाकर के राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी विजय, तप, व्यापार और भिक्षा के लिए खुश होकर के नगर छोड़ करके चले। जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रमों वाले अनेक प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। सुखी मीन जे नीर अगाधा, जिमि हरि शरण नए कहूँ बाधा, फूले कमल सो असर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। जो मछलियाँ अथाह जल में हैं वे सूखी हैं, जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती है। कमलों के फूलने से तालाब कैसी शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण होने पर सुशोभित होता है। गोंजत मधुकर मुखर अनूपा, सौंदर खगरव नाना रूपा, चक्रवाक मन दुख निशिपे की, जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी। बौरे अप अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं, बौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं तथा पक्षियों के अनेक प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्रि देख करके चकवे के मन में वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरे की संपत्ति देख करके दुष्ट हो जाता है। चातक रटत त्रिसायति ओहि, जिमि सुकलायन सांकर द्रोही, सरदा तपनिसि शशि अपहरहि, संत दरस जिमि पात कटरहि। पपिया रट लगाए हुए है, उसको बड़ी प्यास है, जैसे श्री शंकर जी का द्रोही कहीं पर सुख नहीं पा सकता, सुख के लिए जीखता रहता है, कोशिश करता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हर लेता है, जैसे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। देख इंदु चकोर समुझाई, चित वही जिमि हरि जन हरि पाई, मसक दांस बीते हिमत्रासा, जिमि द्विज द्रोह किए कुल नासा। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देख करके इस प्रकार टकटकी लगाए हुए हैं, जैसे भगवत भगत भगवान को पाकर के उनके दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस जाड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए, जैसे ब्राह्मण के साथ बैर करने से कुल का नाश हो जाता है। भूमि जीव संकुल रहे, गए शरद ऋतु पाई रामा, गए शरद ऋतु पाई। सतगुर मिले जाए जिमे, संशय ब्रह्म समुदाय, सियापति रामचंद्र पद जय शरणम। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे वे शरद ऋतु को पाकर के वैसे ही नष्ट हो गए, जैसे सद्गुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम के समुद्र मिट जाते हैं। बरखा गत निर्मल ऋतु आई, सो दिन तात सीता के पाई। हे लक्ष्मण, वर्षा ऋतु बीत गई है, निर्मल शरद ऋतु आ गई है, परंतु हे तात सीता की कोई खबर नहीं मिली है। एक बार कैसे भी पता पा जाऊं तो काल को भी जीत करके पल भर में जानकी को ले आऊँगा। कहूँ रहा जो जीवती होई, तात जतन करिया नौ सोई। कहीं भी रहे यदि जीती होगी तो हे तात यतन करके मैं उसे अवश्य लाऊंगा। राज्य खजाना नगर और स्त्री पा गया,
इसलिए सुग्रीव ने भी मेरी शुद्धि भुला दी है। सुग्रीवां शुद्धि मोरी बिसारी, पावा राजकोषपुर नारी। एक बार कैसे शुद्धि जानो, कालऊ जीतिन मिस महुआनऊ। जही सायक मारा मैं बाली, तही सर हतऊ मोड कह काली। जिस बाण से मैंने बाली को मारा था, उसी बाण से कल उस मुड को मारूंगा। भगवान शंकर कहते हैं कि हे उमा, जासु कृपा छूटाई मद मोहा, ताकऊं उमा की सपनों कोहा। जिसकी कृपा से मद और मोह छूट जाते हैं, उसको कहीं शौपन में भी क्रोध क्या हो सकता है? उन्हें लेश मात्र भी क्रोध नहीं हो सकता। जानई यह चरित्र मुनि ज्ञानी, जिन रघुबीर चरण गतिमानी। लक्ष्मण क्रोधवंत प्रभु जाना, धनुष चढ़ाई गए करबाना। ज्ञानी मुनि जिन्होंने श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रीति बना ली है, अपना मन भगवान के चरणों में लगा लिया है, वे ही इस चरित्र लीला रहस्य को जानते हैं। लक्ष्मण जी ने जब प्रभु को क्रोध युक्त जाना, तब उन्होंने धनुष चढ़ा करके बाण हाथ में ले लिया। तब अनुजय समुझावा, रघुपति करुणा सिंह रामा। रघुपति करुणा सिंह भय दिखाई ले आवऊं। तात सखा सुग्रीव सियापति, रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। बोलिए सब संतन की जय जय सीताराम। आज आपने जो कथा सुनी, प्रभु श्री रामचंद्र जी लक्ष्मण को सुग्रीव के पास भेजते हैं, और कल जो कथा सुनाई जाएगी, लक्ष्मण क्रोधित होकर के सुग्रीव के पास जाते हैं, और हनुमान जी और तारा लक्ष्मण के पास आकर के लक्ष्मण को शांत करते हैं, और फिर सुग्रीव से लक्ष्मण की बातचीत होती हैं। बोले सियापति रामचंद्र भगवान।